स्मॉल स्टीमर फॉर कोल्ड एंड कफ जी, सभी यूज़ कर सकता, किड्स बच्चा बूढ़ा सभी यूज़ कर सकता, मेंस वुमेंस दोनों यूज़ कर सकता। ये स्टीम इनहेलर वेपोराइज़र है, ओनली 255 रुपीज़। बहुत छोटा सा आइटम, बहुत सस्ता सा आइटम, ईजी टू यूज़। अगर कोई कफ होता है, कोई बीमारी होता है ना, तो इसको आप बहुत अच्छे से यूज़ कर सकता। बहुत नॉर्मली इसको यूज़ करना। एक इसका जो बाउल होता है उसमें पानी डालो, पानी गर्म करो, और स्टीम के लिए अलग अलग किट मिला है इसमें, उसको लगाओ, स्टीम यूज़ करो, हेल्दी रहो। इसको खरीदने के लिए अमेजोन का लिंक दिया कमेंट बॉक्स में, वहाँ पर जाके इसको आप परचेज कर सकता। और वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब